फॉग है, आपको दिखाता हूँ मैं अभी। हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। तो कैसे हो दोस्तों? आई होप आप सब बढ़िया होगे गाइस। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मेरा गाड़ी का बहुत सारा काम करवाना है, तो वही काम करवाने के लिए आज हम जा रहे हैं। ये रहे पीछे मेरी बाइक और मेरे साथ मेरा भाई भी है। हम दोनों जा रहे हैं आज गाड़ी का काम कराना। आपको दिखाता हूँ मैं क्या क्या गाड़ी का काम है, तो वीडियो में बने रहे गाइस। तो आपको दिखाता हूँ मैं क्या क्या काम है। ये देखो, ये एक तो ये स्पीडोमीटर का काम है। पूरा स्पीडोमीटर हमको नया डालना पड़ेगा और चेन सेट नहीं डालनी पड़ेगी हमको। और ये देखो, टायर भी नया डालना पड़ेगा। तो ऐसे बहुत सारे काम है। लाइट भी एडजस्ट करवानी है, बहुत सारे काम है। चलो गाइस चलते हैं, गाड़ी बनवाते हैं। अगर आप पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना गाइस, और वीडियो को लाइक भी कर देना, और वीडियो पूरा देख के जाए गाइस। तो चलो चलते हैं गाइस। तो ये देख सकते हो गाइस, पूरा मीटर बंद पड़ा है। तो चलो चलते हैं। ओ भाई कुत्ते हैं। तो गाइस अभी हम देवीपाड़ा तक पहुंच गए, और यहाँ से बहुत धुम्मस है, बहुत फॉग है। आपको दिखाता हूँ मैं अभी। ये देखो गाइस, ये नेचुरल फॉग देखो, पूरे रास्ते पे फॉग ही फॉग है। चलो चलते हैं आगे। तो दोस्तों अभी हम वघई में आ गए हैं। आज सैटरडे भी है, तो हनुमान जी के मंदिर में आए हैं, दर्शन करके फिर निकलते हैं। चलो। तो गाइस अभी मैंने हनुमान दादा के दर्शन किए, बहुत ब्लेस फील कर रहा हूँ। बहुत अच्छा लग रहा है मुझे अभी। आपको कैसा लग रहा है? इधर रहने का मन कर रहा है मेरे को। तो चलो दोस्तों निकलते हैं यहाँ से अब फटाफट। हमको वहाँ गाड़ी सर्विस के लिए भी जाना है, और वहाँ पे हमने बोल दिया फ़ोन करके कि कोई गाड़ी का ऑर्डर नहीं ले, क्योंकि हम पहले पहुँचेंगे तो फटाफट हमारी गाड़ी की सर्विस भी हो जाएगी और फटाफट घर पे भी आ जाएंगे। तो गाइस चलो चलते हैं।
तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों अभी हम वघई में आ चुके हैं और यहाँ से अभी वासदा जाना है, वासदा से उनाई से फिर वालोड़ जाना है, वहाँ तक जाना है। अभी यहाँ पे बहुत बंदर है, आपको दिखाता हूँ मैं। तो देखो पूरे रास्ते पे जय हनुमान दादा की जय। तो दोस्तों फाइनली हम पहुंच गए जाकिर भाई के पास। यहाँ पे बाइक सर्विस कराते हैं, दिखाता हूँ मैं। हाँ अभी खुल जाएगी, देखो पूरा स्टैंड पे लग। कौन? तो दोस्तों अभी गाड़ी खुलवा के रख दी है पूरी, देख सकते हो। अभी सामान यहाँ पे नहीं है, थोड़ा तो सामान मंगवाते हैं, फिर पूरी गाड़ी बनवाएंगे। अब देखते हैं कितना टाइम लगता है। शाम तो लग जाएगी। बोर हो गए क्या? बोर हो गए। बहुत बोर हो गया यहाँ पे बैठ के। दिखता हूँ थोड़ी देर के बाद कहीं पे घूमने चला जाऊँ। तो गाइस अभी रात के 2 बजे है, गाड़ी हमको बहुत लेट मिली थी, इसलिए हम बहुत लेट हो गया। बहुत ठंड तो बहुत लग रही है। तो गाइस ये वीडियो यहीं पे मैं एंड करता हूँ। गाड़ी का पूरा वॉक अराउंड अगली वीडियो में दूंगा आपको। चलो गाइस बाय बाय, टेक केयर, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो गाइस।